हाय फ्रेंड, मैं अंकित अभी आप लोगों को बताने वाला हूँ। ये BCS कंपनी का रीपर बाइंडर है जो स्टार्ट नहीं हो रहा था। इसका मैंने हाफ इंजन को डिसमेंटल किया है। ये ग्रिप्स कंपनी का मॉडल 1451, इसका ये सीरियल नंबर है। अगर आप लोग मेरी चैनल पे पहली बार आए तो मेरी चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें और घंटे के बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को ज़रूर से ज़रूर मिलता रहेगा जल्दी से जल्दी। ये इसका रीपर बाइंडर है, ये कटर बाइंडर और रीपर बाइंडर है। ये ग्रिप्स कंपनी का है। इसका इंजन, इसको मैंने डिसमेंटल कर लिया है। इसमें क्या क्या सामान बदलने वाले हैं ये देखिए। चैम्बर के नीचे से दिखा दिए आप लोगों को और ऊपर से दिखा दिए। ब्लॉक, पिस्टन रिंग, सीआर, वाल्व गाइड, सीट, नोजल एलिमेंट, डीवी, ये टोटल चीज़ चेंज करने वाले हैं, जो कि मैंने जेन्युइन सामान मंगा लिया है। ये BCS कंपनी का है। ये रिंग है इसका, पिस्टन रिंग। ये 4 पीस का कॉम्बिनेशन सेट आता है। एक मोबिल रिंग है और 2 कंप्रेसर है, एक टॉप रिंग है। और ये इसका ग्रिप्स कंपनी का सीआर है। 179 रुपया इसका प्राइस है। पार्ट नंबर इस पे लिखा हुआ है। ये ग्रिप्स कंपनी का जेन्युइन है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के पास शेयर करें। सभी किसान भाइयों से अनुरोध है कि पहले देखें समझे, फिर कोई भी पार्ट्स लेने पहुँचे। ये देखिए, इसका ये सीआर वायरिंग है। और सभी किसान भाइयों से आग्रह है कि ओरिजिनल और जेन्युइन ही सामान लगवाएं। स्टैंडर्ड साइज का है ये इसका पैकिंग किट है। इसका एयर फिल्टर भी हम मंगा लिए हैं, एक नीचे वाला। और ये देखिए, इसका नोजल का ये पार्ट नंबर है, जो कि माइक्रो बॉस कंपनी का है नोजल। ये नोजल है। ये नोजल भी बदलेंगे। और ये एलिमेंट है, ये एलिमेंट को भी हम चेंज करेंगे, पंप का एलिमेंट। और ये डिलीवरी वाल्व है। ये इसका डिलीवरी वाल्व है। ये तीनों भी चेंज करेंगे। और इसका ये हेड है, हेड को मैंने बनवा के मंगा लिया है। इसका सीट गाइड वाल्व लगवा के इसका मैंने सीट गाइड वाल्व चेंज करवा दिया है। और ये पंप नोजल में इसका एलिमेंट, डीवी और नोजल फिटमेंट करवा दिया है। और इसमें दोनों वाल्व को नया चेंज करवा दिया है और इसका सीट भी नया डलवा दिया है। और इसको ग्राइंडिंग करने के बाद इसका लीकेज भी बंद करवा दिया है। ये हेड बन के तैयार हो चुका है। इसको क्लीन करेंगे, फिर इसको फिटमेंट करेंगे। और इसमें पुराना वाला सामान है, टोटल सबको निकालते हैं, क्लीन करते हैं, डीजल वॉश। इसके बाद मैंने पिस्टन को क्लीन करने के बाद इसमें रिंग को फिट कर दिया है। ये ऑयल रिंग है, ऑयल रिंग, कंप्रेसर रिंग है इसमें 2, एक है टॉप रिंग। कौन रिंग को किस टाइप से रखना है वो भी हम आप लोगों को बताने वाले हैं। ऑयल रिंग का कट यहाँ पे रखना है। एक कंप्रेसर रिंग का कट सामने अपोजिट साइड में रखना है, इस टाइप से। एक कंप्रेसर रिंग का अपने साइड में, टॉप रिंग का अपोजिट साइड में। इसी ऐसे ही देखिए, जिस टाइप से हम रखे हैं इस टाइप से रखना है। और पिस्टन के टॉप में एरो का निशान दिया हो रहता है, जो टाइमिंग साइड में रहेगा।
इसको हम ब्लॉक में फिट कर लेते हैं लाइनर में। ब्लॉक लाइनर में इसको सिलेंडर में हम फिट करते हैं, फिर आप लोगों को दिखाते हैं। इसको मैंने फिट कर लिया है। इसका कनेक्टिंग बोल्ट को भी मैंने न्यू डाल दिया है और इसमें सीआर भी डलवा दिया है। सीआर को भी मैंने फिट कर दिया है। अब इसको हम इंजन में फिट करते हैं। इसको लुब्रिकेंट करने के बाद क्रेंक को भी मैंने लुब्रिकेंट कर दिया है और इसको हम कनेक्टिंग को क्रेंक पे डायरेक्ट रखेंगे और धीरे धीरे क्रेंक को घुमाएंगे। ब्लॉक धीरे धीरे नीचे जाएगा और सेंटर में रखने के बाद धीरे धीरे प्रेस करेंगे, ये नीचे चला जाएगा, आराम से बैठ जाएगा। और ब्लॉक के नीचे में सीम पत्ती जितना पिस्टन टॉप मांगता है उस हिसाब से रखने के बाद नीचे में सीम पत्ती लगा देना है, जो कि मैंने इसको पहले चेक कर लिया था। इसमें 3 सीम पत्ती को मैंने डाल दिया है। ये इसका सीम पत्ती है जो कि मैंने 3 डाला है चेक करने के बाद। ये इतना मांग रहा था पिस्टन टॉप। अब ब्लॉक को हम फिट कर रहे हैं। ब्लॉक पिस्टन को फिट करने के बाद नीचे का सीआर का कैप लगाएंगे। दोनों मक्खी घाट जो सीआर का रहता है एक साइड में करके, और सीआर बोल्ट का जो है नट का लॉक रहता है, लॉक पत्ती को भी लगाएंगे। नट लगा के फुल टाइट मारेंगे। फुल टाइट मारने के बाद इसका जितना टॉर्क पावर है उतना पे मारने के बाद इसका लॉक को हम लॉक कर देंगे, लॉक को मोड़ देंगे जिससे लॉक हो जाए। ब्लॉक को डालने के बाद अब इसका हम हेड फिटिंग करते हैं। इसको हम क्लीन करने के बाद ऑयल से लुब्रिकेंट करने के बाद बालू को प्रेस कर दिए हैं। इसके बाद इसके ऊपर बालू के ऊपर कपड़ा रख के इसको पलट देंगे। पलटने के बाद इसका स्प्रिंग जो है और लॉक लगाएंगे, इस टाइप से रखेंगे। इसके बाद स्प्रिंग लगाएंगे और इसका बल्ब कैप लॉक प्रेस करने के बाद लगाएंगे। यह कंप्लीट हो जाएगा। इसको कंप्लीट करने के बाद इसमें हेड गैस्केट लगा के ब्लॉक पे फिट करेंगे। ये इस टाइप से लगेगा। इसको हम प्रेस करके लॉक को उसके खांचों में फंसा लेंगे। उसको हम फंसा लिए हैं। अब इसका हेड गैस्केट है ये निकल जाएगा, इसलिए हम थोड़ा सा ग्रीस की मदद से उसको चिपका देंगे। इसके बाद इसमें हम फिट करेंगे। इसको फिट करने से पहले इसका जो पुश पाइप आता है पुश रॉड वाला, उसको हम फिट करेंगे। ये देखिए इसका सीआर को हम लगाने के बाद इसको लॉक कर दिए हैं। टाइट उट करने के बाद कंप्लीट हो चुका है। अब इसका हेड को हम फिट करेंगे। हेड को फिट करने से पहले उसका जो हम पुश रॉड वाला जो पाइप रहता है उसका वो सील लगा लिए हैं, वो रबर। इसको लगाने के बाद अब इसका हेड को डालेंगे। हेड गैस्केट को भी मैंने डाल दिया हेड में। इस टाइप से इसको हम सेंटर में करके उसके होल में फंसा लेंगे और हेड को प्रेस करेंगे, आसानी से अपनी जगह पे बैठ जाएगा। इसको बिठाने के बाद जो है थोड़ा ओसिल रबर को फंसाने में दिक्कत होता है, अपनी जगह पे जल्दी नहीं फंसता है। उसको
वाशर लगा रहे हैं। वाशर लगाने के बाद इसका नट लगाएंगे, 17 नंबर का नट और वाशर है। चारों नट को हम लगा लेते हैं पहले। इसको टाइट करने के बाद इसका जो है पुश रड लगाएंगे, इसके बाद टैपिड मिलाएंगे। इसको मैंने फिक्स कर दिया और इसका टैपिड को भी मैंने एडजस्ट कर दिया है। और इसका टैपिड का जो रड रहता है, पुश रड टाइमिंग साइड का रहता है सलेंसर की तरफ, और इस साइड का रहता है एयर क्लीनर की तरफ। उसको मैंने उस टाइप से कर दिया है। टैपिड को भी मैंने एडजस्ट कर दिया है। रोकर को मिलाने के बाद इसका पैकिंग लगाएंगे। पैकिंग लगाने के बाद इसका रोकर कवर लगाएंगे। 2 एल की बोल्ट लगता है 6 mm का, 6 नंबर का एल की बोल्ट लगता है। उसको लगाने के बाद फुल टाइट मार देंगे, ये कंप्लीट हो जाएगा। ये 6 mm का बोल्ट है। इसको हम अभी टाइट कर रहे हैं। दोनों को फुल टाइट कर लेते हैं। इसको टाइट करने के बाद इसका हम पंप लगाएंगे, एलिमेंट पंप या डीजल पंप। पंप लगाने से पहले इसका सीम पत्ती जो होता है वो सीम पत्ती लगा दिए हैं जितना मांग रहा था। इसके बाद इसको सेंटर में रखना है और इंजन बॉडी में भी ये है जो है इसको सेंटर में करके रखता है। जो पंप इसके खांचों में फंसेगा। देखिए अभी स्टार्ट होने वाला है। की बोल्ट लगा के टाइट कर दिया, नोजल भी लगा दिए, इसका टोटल फिटमेंट कर दिया, क्लीनर लगा दिया। अभी स्टार्ट मारेंगे हम। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को ज़्यादा कंप्लीट हो चुका है इंजन का काम। इंजन धक कर रहा है, कितना अच्छा साउंड है, एकदम टक टक कर रहा है। रेस भी बढ़िया है। इस टाइप से इसका 1 सिलेंडर इंजन का रहता है साउंड, टक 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 उस टाइप से करता है। थैंक यू दोस्तों।